भारत के ऐसे रेलवे स्टेशन जो आपको सीधा पहुंचा सकते हैं विदेश। नंबर 1 हल्दीबाड़ी। पश्चिम बंगाल का हल्दीबाड़ी रेलवे स्टेशन न्यू जलपाईगुड़ी जंक्शन के बाद पड़ता है। यहाँ से आप सीधा बांग्लादेश के ढाका जा सकते हैं। नंबर 2 जयनगर रेलवे स्टेशन। यह स्टेशन बिहार के मधुबनी जिले में भारत और नेपाल बॉर्डर के बीच पड़ता है। यहाँ से भारत नेपाल ट्रेन चलाई जाती है, जिससे आप बिना पासपोर्ट वीजा के भी नेपाल जा सकते हैं। नंबर 3 जोगबनी। बिहार के ही अररिया जिले में जोगबनी रेलवे स्टेशन पड़ता है। यहाँ से नेपाल बॉर्डर महज 1.6 किलोमीटर है। इस स्टेशन से नेपाल पैदल भी जाया जा सकता है। नंबर 4 पश्चिम बंगाल के सिंगाबाद और पेट्रापोल रेलवे स्टेशनों से आप सीधे बांग्लादेश पहुँच सकते हैं। पेट्रापोल स्टेशन से इम्पोर्ट एक्सपोर्ट और सिंगाबाद से यात्री ट्रेन का परिचालन होता है। तो कमेंट में बताओ कि आप कौन सी ट्रेन पकड़कर विदेश जाना चाहेंगे।